2025 जहाँ पे बड़े बड़े क्रिएटर्स साउंड इफेक्ट्स का यूज कर रहे हैं और वहीं आप साउंड इफेक्ट यूज भी नहीं कर रहे हो। लेकिन गलती आपकी भी नहीं है, क्योंकि वो अपने वीडियो में जो साउंड इफेक्ट यूज करते हैं वो बताते ही नहीं। लेकिन इस वीडियो में आपके लिए 326 प्लस साउंड इफेक्ट है, जिससे आप अपने वीडियो को बोरिंग से एंगेजिंग बना पाओगे। विदाउट साउंड इफेक्ट से आपकी वीडियो कुछ ऐसी लगती है। वीडियो एडिटिंग मटेरियल एक ऐसा ब्रह्मास्त्र है जो तुम्हारी वीडियो को यहाँ से यहाँ तक नहीं, यहाँ से यहाँ तक ले जाएगा, लेकिन साउंड इफेक्ट के साथ कुछ ऐसी। वीडियो एडिटिंग मटेरियल एक ऐसा ब्रह्मास्त्र है जो तुम्हारी वीडियो को यहाँ से यहाँ तक नहीं, यहाँ से यहाँ तक ले जाएगा। साउंड इफेक्ट्स का ओवरव्यू कर लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में गूगल ड्राइव का लिंक है, जिससे तुम एक्सेस कर पाओगे और आप अपने नॉर्मल थंबनेल को कैसे HDR क्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हो, तो वो मैंने इस वीडियो में बताया। तो यहाँ पे क्लिक करना। तो मिलते हैं वहीं पे।